मेरा नाम डॉक्टर रविशेखर झा है और मैं फोर्टिस हॉस्पिटल फरीदाबाद में डायरेक्टर ऑफ पल्मोनोलॉजी हूँ। खांसी के 4 ऐसे कारण मैं आपको बताऊंगा जिनमें सूखी खांसी होती है, हमें डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है। 4 ऐसे कारण बताऊंगा जिसमें प्रोडक्टिव कफ यानी बलगम वाली खांसी होती है और आप डॉक्टर के पास जाने की आपको जरूरत है। सबसे पहला सूखी खांसी का जो सबसे कॉमन कारण होता है वो होता है एलर्जिक कफ। खास तौर पर इस तरह के मौसम में उस तरह की एलर्जिक कफ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। एलर्जिक कफ की खास बात यह है कि ये खांसी रात के समय काफ़ी वर्स हो जाती है, स्पेशली 2-3 बजे के आसपास आपकी नींद भी डिस्टर्ब कर सकती है और अगर आपकी नींद डिस्टर्ब हो रही है तो आपको डॉक्टर से मिलना बहुत ज़रूरी है। दूसरा सूखी खांसी का कारण है इंटरस्टिशियल लंग डिजीज, जिसमें फेफड़े सिकुड़ने लग जाते हैं। अगर आपको खांसी के साथ साथ सांस भी फूलती है तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि इंटरस्टिशियल लंग डिजीज नाम की बीमारी का हेराल्डिंग साइन हो सकता है और इस तरह की बीमारियां मोस्टली सर्दियों के मौसम में ही अनमास्क होती हैं। तीसरा सूखी खांसी का बड़ा ही इंपॉर्टेंट कारण है, खासतौर पर बच्चों में देखने को मिलता है, उसको हम फॉरेन बॉडी एस्पिरेशन कहते हैं कि अगर खाते हुए बच्चे के गले में कुछ मूंगफली का दाना है, कोई भी ऐसी चीज़ चली गई तो उसको निकालने के लिए बच्चा बार बार खांसते रहता है, लेकिन इस खांसी में कोई भी बलगम नहीं आता। ये एक तरह की इमरजेंसी सिचुएशन होती है और आपको इसमें डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, इमीडिएटली मिलना चाहिए। चौथा इंपॉर्टेंट कारण सूखी खांसी का होता है लंग कैंसर। अगर आपने कई साल तक स्मोक किया है, अगर आपको खांसी के साथ थोड़ा भी चेस्ट पेन होता है तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि स्मोकर्स में सूखी खांसी अलॉन्ग विद चेस्ट पेन ये लंग कैंसर का बड़ा ही इंपॉर्टेंट साइन होता है। नाउ अगले 4 कारण मैं आपको ऐसे बताऊंगा जिसके अंदर खांसी में बलगम आता है। बलगम खांसी में कई तरह के आ सकते हैं, सफ़ेद, पीला, हरा, ग्रे, वाइट। अगर सफ़ेद, ग्रे या वाइट बलगम आता है तो मोस्ट ऑफ द केस में अस्थमा की वजह से, एलर्जी की वजह से होता है, जो कुछ केसेस में अपने आप सबसाइड कर जाता है, पर अगर सांस फूलती है तो आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत पड़ती है। अगर पीला बलगम आता है तो निमोनिया या ब्रोंकिक्टेसिस की वजह से हो सकता है, जिस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। वो आपको कुछ खास तरह की एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करते हैं जिससे ये बलगम साफ हो जाता है और खांसी कम हो जाती है। तीसरा ब्रोंकिक्टेसिस नाम की बीमारी हो सकती है, जिसके अंदर पूरे साल इंसान को बलगम आते रहता है खांसी के साथ, लेकिन मौसम बदलने पे और ज़्यादा बलगम बढ़ जाता है या इन्फेक्शन हो जाता है। चौथा जो सबसे डेंजरस है वो है लंग कैंसर। अगर आपको